आज हम आपके लिए लाए 95,000 से लेकर 1 लाख के बीच के बजट का बिल्ड। अगर अपन कंपोनेंट्स के बारे में बात करें तो प्रोसेसर है इसमें Ryzen 5 7600X और मदरबोर्ड इसमें ऐड किया B650 का गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड, 16GB/2 का 6000 मेगाहर्ट्ज का रैम है और SSD के बारे में बात करें तो 1 TB SSD है और ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो 4060 का MSI ग्राफिक कार्ड है और डुअल फैन लिक्विड कूलर ऐड भी किया इसमें 650 वॉट का SMPS और सबसे बेस्ट पार्ट इसमें क्या है कि फिश टैंक का कैबिनेट है। साथ में मॉनिटर के बारे में बात करें तो Lenovo Legion 280 हर्ट्ज के मॉनिटर है और ये कुल मिला के आपको होता है 99,700 और अगर आप घर बैठे ऑर्डर करना है तो वो भी हमारे यहाँ से अवेलेबिलिटी है। नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन और स्क्रीन पे दिया हुआ कॉन्टैक्ट नंबर पे मैसेज कर दीजिए, आपको तुरंत रिप्लाई आ जाएगा। थैंक यू।